तो guys, ये जो पूरा पीसी बिल्ड है अंडर 55,000 रुपीज का एक बजट गेमिंग पीसी बिल्ड है। सो सर इसमें हमने क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किए? फर्स्ट तो ये चीज मैं बताना चाहूंगा, जो भी हमारे यहाँ से गेमिंग पीसी बिल्ड करने जा रहा है उसको हमारी तरफ से एक गेमिंग कीबोर्ड माउस एंड का फ्री मिलेगा। अब इसके अंदर हम जो कॉन्फ़िगरेशन यूज कर रहे हैं, इंटेल का i5 12 जनरेशन प्रोसेसर है, गीगाबाइट का 16 सीरीज का मदरबोर्ड है, कोर्सेर का 16 GB का रैम रहेगा, DDR4 1 TB क्रूशियल का Gen 4 SSD रहेगा, और इसके अंदर जो पावर सप्लाई है कूलर मास्टर का 650 ब्राउन सीरीज का पावर सप्लाई रहेगा, RTX 3060 गीगाबाइट का 12 GB ग्राफिक कार्ड है, और एंड का 110 सीरीज का कैबिनेट रहेगा आपको 4 फैन के साथ में। ओके, टोटल पीसी बिल्ड का सर क्या कॉस्टिंग है? सर इसका पूरा टोटल पीसी का कॉस्टिंग अराउंडिंग 53,000 गिरेगा आपको। ओके, तो गाइस अगर कोई पूरा पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा तो श्वेता कंप्यूटर्स को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो। सर का नंबर मैंने पिन कमेंट में दे दिया।